मैं तो अब खांसी को कभी हल्के में नहीं लूंगी, ये सब जानने के बाद। चलो, नर्स से खांसी के बारे में सीखते हैं। खांसी तो आम बात है, लेकिन इसे इग्नोर करना ठीक नहीं। खांसी दो तरह की होती है, सूखी और बलगम वाली। सूखी खांसी में गले में खरखराहट होती है और बलगम वाली में कफ निकलता है। अगर खांसी 3 हफ्तों से ज्यादा हो जाए तो डॉक्टर के पास जरूर जाओ। घर पर आराम करो और गर्म पानी पियो। शहद और अदरक वाली चाय भी फायदेमंद हो सकती है। ध्यान रहे, खांसी का कारण एलर्जी, वायरस या सर्दी जुकाम हो सकता है। समय पर जांच और इलाज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगली बार जब खांसी हो तो इसे हल्के में मत लो। अपना और अपनों का ध्यान रखो। हमेशा तंदुरुस्त रहो। ये जानकारी आप तक पहुंचाने के लिए शुक्रिया।